Hey guys, Adnan Farooq here from AdnanFarooq.com, and I have a wonderful topic and a wonderful guest once again for you guys. But before I start, shuru karne se pehle, I want to get a sense from you how you have been coping with Ramzan and you know all this intermittent fasting ki jo hum baat karte aaye hain. Excuse me. I have a maybe apne इंस्टाग्राम स्टोरीज के ऊपर मैंने एक पोस्ट स्टोरी भी इनफैक्ट अभी शेयर की थी अभी थोड़ी देर पहले. एंड बिफोर आई इंट्रोड्यूस माय गेस्ट आई जस्ट वांट टू यू नो गेट यू टू थिंक अबाउट योर हेल्थ एंड योर फिटनेस एंड एस्पेशली सिंस रमजान इज कमिंग टू एन एंड. इफ एंड माय क्वेश्चन टू यू इज के अगर आपकी अफ्तार से 2 से 3 घंटे पहले इफ यू आर गेटिंग सिम्टम्स लाइक हेडेक्स, इफ यू आर गेटिंग mood swings, and if you're feeling a sense of fatigue, and it's continuously happening for multiple rozas, then be sure that your efforts, previous efforts, your keto ke, your intermittent fasting ke, your previous efforts, they have not been fruitful. And the reason for that is because for whatever you did, obviously I don't know about that, but it was not, it did not create a sense of metabolic flexibility, which simply means that your metabolism is not still as yet recognizing ki mujhe body fat ko bhi use karna hai as a fuel source. So I'm just going to leave a food for thought for you, and then because this is topic is not about that, so let me introduce to you our guest. Here we go, and Anam Emama ko hum introduce karte hain ji, and she's going to join in, and let me just take this moment as she joins in to introduce her. Oh, there she is. Assalamu alaikum, Anam, how are you? Waalaikumsalam. Allah ka shukar, thank you. Main aapka introduction hi dene ja raha tha. So guys, there's lots actually. मैं वो जब पढ़ रहा था देख रहा था तो there were lot of things that you've accomplished and job well done. So Anam is a certified mental health professional who's done her graduation in applied psychology and post graduation in child guidance. Oh, I didn't know that. She has work experience in dynamics of counseling, education, and school psychology. Alongside presented her research work and case studies on international platforms. Currently, she is working as a counseling psychologist at Umang Pakistan, and also runs an e-counseling service through Psych Reflections. I don't think maine is introduction mein pura justice kiya hoga. Thoda sa aap apne baare mein bhi bata denge, to I think the audience will get an insight. You did it right. First of all, tell me ke I'm audible to you or not. Yes, I think I can hear you loud and clear. I'm sure the audience is as well. Okay, you introduced me very well, and I think we should jump on to the topic first. I have some difficult technical kism ka thoda sa issue hai, so I should we're crunched for time. I think wo kuch time ke constraints hai, so we're keeping that in mind. But Anam, ye bataiye ki ye jo topic hai, and you know we've been talking about this topic back and forth, and I think the audience needs to know a lot about emotional eating. You know, this is a topic that has you know, it is a make or break situation in my opinion. Ki jab aap apni health ko theek karne ki koshish kar rahe hote hain, and when you're trying to get on track, if your emotional eating is not managed, then you know it can throw you off balance. And I've seen a trend, so to speak. Hota kya hai ki aap ek regime pe shuru karte hain, you get all excited, you start a diet, so to speak. We'll talk about that. Aur thodi der ke baad you start emotional eating. Aapko aap binge eating shuru kar dete hain, you start giving into cravings, and what happens is that before you realize, aapne jo 2-3 bites lene the zarde ke, wo aap pura patila kha jate hain. You know, so instead of going for that few bites of cheesecake, whatever, you end up eating the whole thing, aur phir uske baad depression or guilt aata, you know. So I believe it's such an important topic, and it has such important implications that it needs to be discussed, and what better way to discuss it than through a professional like yourself.
आई एम हैप्पी कि आई एम हेयर थ्रू योर पॉडियम के जो लोग फिटनेस को बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट देते हैं तो वो इस चीज से स्ट्रगल भी करते हैं. इवन मैं कहूँ कि जितने भी हम लोग कोई डिनाई नहीं करना चाहिए इस चीज को कि इमोशनल ईटिंग कोई नहीं करता, हर कोई करता है, बट उनकी थोड़ी सी ट्रू इंटेंसिटी थोड़ी सी डिफरेंट होती है, कहीं ज्यादा होती है कहीं कम होती है. जहाँ पे ज्यादा होती है तो वो फिर उनके जो है उनकी मेंटल हेल्थ के साथ साथ उनका वेट गेन भी हो रहा होता है, उनके फिटनेस पे भी कंस्ट्रेंट्स आ रहे होते हैं. तो ये रियलाइज करने की बात है कि इट्स ओके टू फील इमोशनल, इट्स ओके टू फील सर्टेन काइंड्स ऑफ इमोशन एट सर्टेन टाइम, बट दैट डजंट मीन कि हम फ्रिज खोल के बस खाना शुरू कर दे टू ओवरकम दैट स्ट्रेस. ठीक है, इसकी थोड़ी सी जी अगर हाँ अगर हम इसकी थोड़ी सी ना साइकोलॉजी पढ़े ना कि इमोशनल ईटिंग होती क्या है, लगती कैसे, हम करते क्यों है, क्यों हम सब जो है स्ट्रेस में हो या हाइटेंड किस्म की खुशी हो तब हम सिर्फ फूड के बारे में सोचते हैं उस और किसी चीज के बारे में नहीं सोचते, व्हाई इट हैपन, इसके थोड़े से कॉजेस जानते हैं फिर उसके बाद देखते हैं कि लगती कैसे है. तो इट ओके ऑलवेज इट हैपन मोस्टली ऑन अगर मैं कहूँ ना कि इसकी रीजन क्या है कि क्यों हमारे अंदर ये बिहेवियर जो है अडाप्ट हो जाता है, हम इसको हमारे न्यूरोलॉजिकल लेवल पे ना ये काम शुरू हो जाता है कि हम किसी सोल्यूशन के बारे में नहीं सोचते, हम खाने के बारे में पहले सोचते टू ओवरकम टू मेंटेन अ सर्टेन स्ट्रेस लेवल, तो फिर उसके बाद हम कुछ सोचेंगे. ये वेल क्यों सेड होता है, ये हमारा एक तो कंडीशनिंग है, चाइल्ड रियरिंग कंडीशनिंग होती है ना कि बच्चा नहीं खाना चाह रहा बट स्टिल वी होता है ना डालने की कोशिश कर रहा होता है, तो फोर्स वहां से फीड. चीजें चल रही होती है. यस, वहां से चीजें शुरू हो रही होती है. हम ओके रियलाइज नहीं कराते बच्चों को कि व्हाट एक्चुअली योर बॉडी डिमांड्स. बॉडी क्लॉक होती है ना कि आई नीड टू मुझे पानी पीना है, मुझे खाना खाना है, आई एम फीलिंग राइट दिस वे. हम कहते हैं नहीं, जैसे हम हमारी कंडीशनिंग है, हमारा एनवायरमेंट है ना, हम उसके अकॉर्डिंग करते हैं. हम ये नहीं सोचते कि हमारी बॉडी क्या मांग रही है, हमारा माइंड क्या मांग रहा है, वी आर नॉट कनेक्टेड. हम जब श्योर अपने आप की ओके नहीं सुनते ना तो हम कहीं ना कहीं इस तरह कोप अप कर रहे होते हैं, और एक इमोशनल ईटिंग इज सम वे ऑफ कोपिंग दैट स्ट्रेस, इट्स अ कोपिंग एक कोपिंग मैकेनिज्म. स्ट्रेटेजी. ओके ओके यस अच्छा आई एम सॉरी आई एम इंटरप्टिंग. मेरे कुछ क्वेश्चंस हैं जी, सो आई वांट टू रन बाय दोज क्वेश्चंस. एंड सो आई थिंक ऑडियंस को इनके अगर जवाब मिलेंगे तो आई थिंक दे कैन गेट दे कैन बी बेस्ट सर्व्ड. सो माय फर्स्ट क्वेश्चन टू यू अनम इज व्हाट इज द इम्पोर्टेंस ऑफ मैनेजिंग इमोशनल ईटिंग व्हेन वी ट्राइंग टू गेट हेल्थी एंड फिट. कि इसकी क्या जरूरत कितनी है कि हम लोग जो कोशिश कर रहे हैं कि एवरीबडी इज ट्राइंग टू गेट फिट एंड हेल्थी, बट कुछ चीजें ऐसी होती हैं जो बहुत जिनकी इंपॉर्टेंस बहुत ज्यादा होती है हमारे लिए. अनफॉर्चुनेटली दवाइयों की और डाइट की और मैं उसको कहता हूँ यूजली यू नो ओवर एक्सरसाइजिंग की नीड ज्यादा है, बट इमोशनल ईटिंग को हम रिकग्नाइज भी नहीं करते. व्हाट डू यू से अबाउट दैट? अच्छा, इमोशनल ईटिंग को रिकग्नाइज क्यों नहीं करते और क्या इम्पोर्टेंस है? फर्स्ट ऑफ ऑल, इम्पोर्टेंस तब होगी जब हम रिकग्नाइज करना सीखें. ठीक, हमें पता होगा कि फिजिकल हंगर क्या है और इमोशनल हंगर क्या है. इफ यू फेल टू आइडेंटिफाई बिटवीन इमोशनल एंड फिजिकल हंगर, यू नो यू विल ऑलवेज फेल के मैंने कोई डाइट प्लान फॉलो करना है या मैंने कोई फिटनेस रिजीम अपनी मेंटेन करके रखना है, मैंने अपनी हेल्थ को प्रायोरिटाइज करना, मुझे अवेयरनेस ही नहीं है कि एक्चुअली हाउ इट लुक लाइक. कि जब मैं मुझे मुझे भूख लगती है तो मैं खाना खाती हूँ ना, मुझे प्यास लगती है तो पानी पीती हूँ. हमारी बॉडी प्रोग्राम्ड हुई होती है कि उसने खाना खाना है, उसको न्यूट्रिशन चाहिए, उसने उसकी तरफ जाना है, आपको बॉडी सिग्नल देती है. बट कभी कभार हम इमोशंस के जो सिग्नल्स हैं वो मिस इंटरप्रेट कर रहे होते हैं टूवर्ड्स कि हमें फूड खाना खाना. हमारी खाना ही चाहिए. इमोशनल हंगर जो होती है, हाँ इमोशनल हंगर सिर्फ और सिर्फ खाना नहीं होता, कुछ और चीजें भी होती हैं, पूछो. वो हम रिकग्नाइज करना भूल जाते हैं. ठीक, या हमें जब किसी हम ने बताया नहीं रिकग्नाइज नहीं होता, करते या हमें किसी ने सिखाया एग्जैक्टली, नहीं. क्योंकि हम यू नो व्हाई आई मेंशन दैट चाइल्ड रीयरिंग प्रैक्टिसेस दैट कंडीशनिंग, हमें बताया जाता है खाना लग गया 3 बजे, हमने खाना खाना है. हमें ये नहीं पूछा जाता कि तुम्हें भूख लगी है, तुमने खाना खाना है, हाँ हर यू चीज रियली कल वॉन्ट खाने टू में. ईट और नॉट. एग्जैक्टली मेक्स मेक एग्जैक्टली, सेंस दैट इज, मेक वी डोंट सेंस. रियलाइज. सो इफ आई हमें अंडरस्टैंड यू करेक्टली, आप ये कह रही हैं कि आप इंसान की जो भी अपने आप को हेल्थी करना चाह रहा है, कोई अपनी लेट से डायबिटीज को मैनेज करना चाह रहा है या अपनी इवन अपने थायराइड को इम्प्रूव करना चाह रहा है या कोई भी मेडिकल इश्यू है या सिर्फ वेट लूज करना चाह रहा है, उसके अंदर जब तक वो अपनी इमोशनल ईटिंग के किस को समझ नहीं पाएगा तब तक वो
सक्सेसफुल लॉन्ग टर्म नहीं हो सकता, इज दैट करेक्ट? ओके ऐसा ही है, ऐसा ही है. ओके वाओ और वाओ इम्पोर्टेंस की ओके बात, इस चीज की इम्पोर्टेंस की बात अगर मैं कहूँ कि इसकी क्या इम्पोर्टेंस है हमारी लाइफ में, हमारी हेल्थ हेल्दी लाइफ में, इसकी इम्पोर्टेंस है जैसे लाइक कि हम जैसे गाड़ी की सर्विसेज कराते हैं ना, चाहे ऑडियो महरान हो, हमें पता होता है कि सर्टन किस्म का पेट्रोल डालना है, सर्टन किस्म की सर्विसेज होनी है मंथली बेसिस पे. इसी तरह हमारा फूड होता है, हमारा फूड के साथ रिलेशन होता है. हमने फूड अपने अंदर वही डालना होता है जो हमारे लिए हेल्दी हो, और जिस चीज की जरूरत है हम वो डालें. एक्सेस किसी भी चीज का वो खराब करेगा. जैसे हम मेक गाड़ी की सेंस. सर्विसेज ज्यादा खराब है तो वो टाइम जब चलने के टाइम पे काम नहीं कर रही होगी. इसी तरह हमारी बॉडी है. सो तो फर्स्ट वी नीड टू अंडरस्टैंड हाउ आवर बॉडी आर वर्किंग, व्हाट इट एक्चुअली डिमांड्स, इसकी क्या जरूरत है. मेक सो सेंस. ओके नाउ आपकी बात से ना मेरे को और भी चीज समझ में आ रही है कि आपने कहा कि बॉडी को क्या खाने की जरूरत है. सो आई थिंक ऑल ऑफ अस आर कंफ्रंटेड, स्पेशली आजकल रोजों में यू आर कंफ्रंटेड विद दी, जैसे आज मैं अफ्तारी की बैठा हुआ था ना, कुछ थोड़ा सा जंकी खाना पड़ा हुआ था और कुछ मेरा खाना पड़ा हुआ था जो मैं समझता हूँ कि जो मेरी बॉडी की जरूरत है, यू नो. एंड आई फेल्ट लाइक के वट चॉइस शुड आई मेक, शुड आई गो फॉर वट माई बॉडी नीड्स और शुड आई गो फॉर वट माई टेस्ट बड्स नीड, यू नो. एंड आई थिंक मोस्ट पीपल विल गो फॉर वट देयर टेस्ट बड्स नीड. सो वही वाली बात, आप यू नो आई कैन स्टार्ट मेकिंग दैट कनेक्शन व्हेन यू सेइंग के वट डू यू नीड टू बी हेल्थी. वी नो द आंसर बट वी स्टिल गो फॉर जंक फूड. बट एट द मेन टाइम, दैट डिसीजन मेकिंग टाइम, के विच ऑप्शन आई शुड ऑप्ट, हमें अगर रियलाइज हो कि हम माइंडफुल हो कि हमारी हेल्थ कितनी इम्पोर्टेंट है. अगर डायबिटिक पेशेंट है, वो बहुत हाईली सिवियर किस्म का है, तो उसके अगर अगर जंकी फूड पड़ा भी होगा तो वो उसको नहीं खाना चाहिए. जब उसको इम्पोर्टेंस यहाँ पे मेंटल लेवल पे पता होगा, वो माइंडफुल कि उसकी हेल्थ की डायमेंशन क्या है और नीड्स क्या है, तो वो उसको हाथ भी नहीं लगाएगा. जब हम इम्पोर्टेंस ही नहीं जाएंगे, तो ओके दैट रिंग ही बात है. नाउ माय सेकंड क्वेश्चन इज हाउ कैन वन टेल इफ ही और शी इज एन इमोशनल ईटर. यू नो हम एक दूसरे को टैग भी करते हैं, तो यू नो इट इट मेक्स मी थिंक, अच्छा अगर मैंने आज अगर यू नो चॉकलेट खा ली है तो डज दैट मेक मी एन इमोशनल ईटर? आई मीन व्हाट्स द डिस्टिंक्शन है? अच्छा, इमोशनल ईटर जो है ना, अगर माइंड, मैं ये नहीं कहूंगी कि हमें किसी को बताना चाहिए कि आप इमोशनल ईटर हो, आप सही वाले ईटर हो. नो, वी शुड रियलाइज कि आप किस टाइप पे जा रहे हो. इस सबसे पहले, फर्स्ट ऑफ ऑल, रियलाइज द फर्स्ट थिंग आई टोल्ड यू अर्लियर, कि हम सब कहीं ना कहीं इमोशनल ईटिंग करते हैं, चाहे हम फिटनेस कोच हो, चाहे हम साइकोलॉजिस्ट हो, हाँ हम ट्रू करते ट्रू. रहते हैं. हमें ठीक है, टैग नहीं करना चाहिए. आई गेट दैट, आई नहीं, रिस्पेक्ट दैट. टैग टैग कर, हाँ एग्जैक्टली, हम किसी को चार बंदों के सामने तो नहीं कह सकते, बट वी कैन रियलाइज ऑन आर ओन. क्योंकि राइट फिटनेस जर्नी जो होती है ना, हेल्दी जर्नी, वो अपनी ओन होती है. आप किसी को फोर्स नहीं कर सकते, किसी को श्योर मोटिवेट नहीं कर सकते. जब तक आपकी ये लोकस ऑफ कंट्रोल इंटरनल नहीं होगा, आपके अंदर से चीज नहीं उठेगी ना, आप नहीं करो, आप रियलाइज ही नहीं करोगे कि एक्चुअली में इमोशनल ईटिंग प्रॉब्लम है. लोग कहेंगे तो बहुत कूल है यार, खाते कम्फर्ट फूड है, मजा आता है, रिलैक्स रहते हैं. कहीं ना कहीं तो प्रॉब्लम क्रिएट हो रही है ना. तो जब तक आप अंदर से रियलाइज नहीं करोगे कि एक्चुअली ये प्रॉब्लम है एंड आई नीड टू आइडेंटिफाई, तब तक कोई कोई आप सोल्यूशन की तरफ सोच ही नहीं सकते. But how ठीक है, does you know? So I'm sure there. I'm sorry, मैं आपकी बात काट रहा हूँ. How does one? I'm sure there are people watching and they're thinking to themselves. या तो कुछ अपने आप को लोग you know they're overly cautious और वो probably इतनी emotional eating करते भी नहीं, शायद इतना junk food खाते भी नहीं है, लेकिन थोड़ा सा भी खाने पे वो शायद अपने आप को बहुत ज्यादा you know suppress करते हैं, या you know they you know they are really hard on themselves. So what I'm trying to understand is how can one person think of themselves? Okay, am I an emotional eater or am I not? Or you know how should one process that? इसको अगर मैं थोड़ा सा रीडिफाइन करूँ आपके क्वेश्चन को, कि जी मैं आइडेंटिफाई कर लूँ कि मेरी फिजिकल हंगर क्या है और इमोशनल हंगर, ओके किस टाइम पे जो है मेरी क्या चीज, कौन सी बॉडी सिग्नल जो है उसको फिजिकल हंगर कहते हैं, और कौन सी बॉडी माइंड सिग्नल को हम इमोशनल हंगर कहते हैं. इस तरह बात करें, ओके ठीक है. ओके हाँ, फिजिकल हंगर होती है आपका जो यू फील एम्प्टीनेस इन योर स्टमक, राइट आवाजें आ रही होती हैं, आपका ब्लड शुगर लेवल ऊपर नीचे हो रहा होता है,
Right. review pani chiro. That is physical hunger. Your body need nutrients. Right. Body need food, good food. Right. उसको एनर्जी मिले, ये होती है. और आपको एक पर्टिकुलर टाइम पता होता है कि मैंने इस टाइम पे खाने, ये थी फिजिकल हंगर. और फिजिकल हंगर में आपको, आपका दिल करता है मल्टीपल चीजें खाने. यू नीड प्रोटीन, यू कैन हैव फैट, यू कैन, कार्बोहाइड्रेट्स में डिफरेंट चीजें आती हैं. वो एक होल मील खाने को दिल करता है, दैट इज फिजिकल हंगर. इमोशनल हंगर होती है, एक क्रेविंग होती है टूवर्ड्स पर्टिकुलर फूड. अगर मुझे इमोशन, मैं क्रेव कर रही हूँ फॉर शुगर, फॉर चॉकलेट, फॉर चीज केक, फॉर जर्दा, सो दैट इज माई इमोशनल ईटिंग. कि मैंने अभी और फॉर दो सम एक पीपल अभी एक घंटे पहले, हाँ एग्जैक्ट, एक घंटे पहले मैंने खाना खाया, आई एम स्टिल हैविंग माई हंगर. मैंने ओके वो खाना, मुझे क्रेविंग्स, मुझे जेन में भी यही आ रहा है कि मैंने सिर्फ वो खाना है. दैट इज अ वेरी, ओके इट्स अ वेरी माइन्यूट सिग्नल कि आप इमोशनल ईटिंग की स्टेट आए. दैट इज अ टाइम यू रियलाइज. ओके सो आई अंडरस्टैंड यू. आप कह रहे हैं कि इंस्टेड ऑफ ट्राइंग टू फिगर आउट के वेदर आई एम एन इमोशनल ईटर और नॉट, आई शुड बी एबल टू फिगर आउट कि मुझे कितनी दफा इमोशनल हंगर है और कितनी दफा फिजिकल हंगर है. करेक्ट? एग्जैक्टली ओके, एग्जैक्टली दैट मेक्स सेंस, दैट एग्जैक्टली मेक्स सेंस. ठीक है, तो उस तरीके से एग्जैक्टली इंसान अपने आप को जिस लेवल पे भी है वो इम्प्रूव कर सकेगा अपने आप को. करेक्ट? एग्जैक्टली. ठीक है. बिकॉज ओके आई एम नॉट ट्रैगिंग एनी वन के इस इटियोलॉजी को पूरा करते हुए, क्राइटेरिया को पूरा करते हुए इसको इमोशनल ईटर कहते. हमने सही. मैनेज, क्योंकि हमने जब तक ओके फर्स्ट ऑफ ऑल एक्सेप्ट कर लिया कि हर कोई करता है, हर टाइम पे करता है, इवन मैं आई भी इसके बाद थिंक करूंगी, तो इसका मतलब ये नहीं है कि आई यस कांट बी. यस यस रियलाइज एंड यू आर इट, रियलाइज एब्सोल्युटली इट. राइट. और अनम, आई थिंक दिस इज सच अ लिबरेटिंग रिस्पॉन्स कमिंग फ्रॉम यू नो अ साइकोलॉजिस्ट. के अलॉट ऑफ टाइम्स हम या तो अपने आप को इतना मार रहे होते हैं या हम अपने आप को बिल्कुल खुली छुट्टी दे रहे होते हैं, दरमियान में कुछ होता ही नहीं है. सो आई थिंक इट बिल्कुल मेक्स सेंस बिल्कुल दैट अगर हम इस क्राइटेरिया पे अपने आप को अप्लाई करें दैट एवरी टाइम वी आर कन्फ्रंटेड विद अ चैलेंज ऑफ हंगर, वी नी इफ वी कैन आइडेंटिफाई व्हाट काइंड ऑफ हंगर एंड इफ वी गेटिंग अ रेपिटेशन ऑफ दैट नॉन फिजिकल हंगर, वी कैन से दैट वी नीड टू फिक्स दैट. मेक्स सेंस? एग्जैक्टली एग्जैक्टली. बॉडी ओके की डिमांड, बॉडी एग्जैक्टली बॉडी की डिमांड ही काफी देर बाद होती है ऑफ फूड. और जब हम बार बार ओके ऑल द टाइम वी आर थिंकिंग अबाउट फूड, एंड इवन आधे घंटे बाद भी हमें भूख लग रही है, तो दैट मीन्स देर इज समथिंग एल्स जो कि स्ट्रेस की वजह से आ रहा है, जो इमोशंस की तरफ से आ रहा है. तो ये साइन होता है जहाँ पे हमें थोड़ा सा रियलाइज करना पड़ता है कि ये इमोशनल ईटिंग है, इसको मैंने डिस्ट्रैक्ट करना है, रादर बस मैं फ्रिज खोल के खड़ी हो जाऊँ और खाना शुरू कर. तो No, we're ये getting to टाइम that. होता वो जो आई थिंक द है. सोल्यूशन इज गोइंग टू बी रियली एन इम्पोर्टेंट क्वेश्चन. अनम, यस ये बताएं कि खैर इनफैक्ट आई थिंक यू've ऑलरेडी आंसर्ड टू दिस क्वेश्चन एंड द क्वेश्चन वाज व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन इमोशनल एंड रियल हंगर, व्हिच आई थिंक यू've एड्रेस्ड प्रीटी वेल. के एक दो तरह की भूख होती है. हम हमारे लिए टाइम देख के ही चलना और 3 बज गए खाना खाना है. आई गेट यू के हमें ये नहीं बताया गया कि बॉडी की अपनी एक बायोलॉजिकल क्लॉक है और उसका क्रोनोलॉजिकल क्लॉक से 12, 1, 2 से कोई ऐसा ताल्लुक ऐसा नहीं है. एंड आई थिंक एंड आई थिंक यू नो स्पीकिंग टू नाउ दैट आई एम टॉकिंग टू अ साइकोलॉजिस्ट, इट मेक्स मी थिंक कि जब मैं छोटा था तो अम्मा ने जबरदस्ती खाना खिलाया हुआ एग्जैक्ट. वो मुंह पकड़ कि के टाइम, बच्चों को हाँ खिला रही होती है, हाँ कि मुंह पकड़ो. टाइम हो गया अब तुमने खाना है. और फिर यू नो फिर जब बच्चे को आदत पड़ जाती खाने की और जब वो मोटा होना एग्जैक्टली शुरू हो जाता है कंडीशनिंग हो टीनेज से जाती है. आगे एग्जैक्टली वो हो जाता है, फिर उसको कहते हैं कि ये क्यों खा रहे हो, रुको. सो आई थिंक द बिल्कुल हो प्रॉब्लम जाती इज इन लिटरली व्हेन वी आर ग्रोइंग अप. है. एग्जैक्टली हमारी कंडीशनिंग हो जाती है ना फर्स्ट प्राइमरी इयर्स में. जैसे हम आदत डालेंगे ना बच्चों को, वो वैसे आपको मॉडल करके दिखाएंगे अपने एडोलेसेंट में, अपने एडल्टहुड में. इवन आपके बिहेवियर्स हैं, आपके ईटिंग बिहेवियर्स हैं, स्लीपिंग बिहेवियर्स हैं, तो वो बड़े आराम से, आपके इमोशनल इश्यूज हैं, बच्चे अडेप्ट करते हैं. आपको देखते हैं कि माँ बाप क्या कर रहे हैं, हमारी सराउंडिंग पे कैसे बात, किस तरह देखते हैं, किस तरह खाना खाया जा रहा है. तो इसीलिए तो बच्चे जो है सबसे ज्यादा, वो कहते हैं ना कि घर ही हमारी जो होती है दर्शिका होती है, माँ पहले होती है, फिर बाहर का इन्वायरमेंट होता है, फिर स्कूल होता है. तो अगर वहीं से कंडीशनिंग होनी शुरू हो जाती है ना, तो फिर वो बड़ी मुश्किल से जो है ना इस उम्र में रियलाइज भी होती है, और फिर हम उसको प्रॉब्लम भी समझते हैं, फिर सोल्यूशन की तरफ जाते हैं. बहुत मुश्किल.
वो कहते हैं ये मेक तो हमने शुरू सेंस. से देखा ऐसा ही है, ऐसा ही अब वो फिर पैटर्न बन जाता है. हाँ एग्जैक्टली. और मैं एक और चीज ऐड करूं, इमोशनल ईटिंग में, इमोशनल ईटिंग ना देखा जाता है कि हाइटेंड किस्म के इमोशंस हम फील करते हैं ना, हैप्पी और सैड, डिप्रेस्ड, एंशियस. कहीं मेरी कल प्रेजेंटेशन है तो आई विल ईट कंफर्ट फूड, हम ढूंढ रहे होते हैं, वहां से भी हमें ट्रिगर कर रही है. हमें भूख नहीं होती बट हमें तैयारी करने के लिए हम खाना खा रहे होते हैं. स्टूडेंट्स स्पेशली तो बैठे हुए एक जगह राइट. तैयारी कर रहे हैं और साथ साथ खा रहे हैं, खा रहे हैं, खा रहे हैं, उनकी कोई फिजिकल एक्टिविटी है नहीं, दे नॉट डाइजेस्टिंग एनीथिंग, सो खा रहे हैं. तो दीज ऑल काइंड ऑफ, ये ना मैनिफेस्टेशन है इमोशनल ईटिंग. इन चीजों को रिकग्नाइज करना, ये वाले मतलब पॉइंट. वो ओके एक्सेलेंट. यानी कि एक्चुअल इशू कुछ और है और उसको हम उस पेन को या उस नीड को नम करने के लिए खाने का इस्तेमाल कर रहे हैं, ये है ना कोपिंग मैकेनिज्म, कि हमने कोपिंग. बॉडी थोड़ी सी डिस्कम्फर्ट में जाना शुरू की है, उसने डिस्कम्फर्ट को अवॉइड करने के लिए ना, उसने रादर फाइंडिंग सोल्यूशन टू द प्रॉब्लम, टू द स्ट्रेस, वो पहले फूड की तरफ जाती है कि मेरी बॉडी जरा नॉर्मल हो, मिट्टी फिर उसके पाओ. बाद में कुछ कुछ. हाँ मिट्टी पाओ. वो होता ओके है ना, कबूतर आंखें बंद कर लेता और कुछ मेक नहीं होता, सेंस, स्ट्रेस मेक वही होता सेंस. है कबूतर ने आंखें बंद की होती. ओके वेरी वेल जी. ओके अच्छा ये बताएं कि इमोशनल ईटिंग और क्रेविंग्स, इज इट द सेम थिंग? नो, दीज आर नॉट द ओके सेम थिंग. आई वुड से कि क्रेविंग लीड टू अनहेल्दी ईटिंग हैबिट्स, ईटिंग बिहेवियर्स, ओके जिसमें जिसमें एक बिहेवियर है इमोशनल ईटिंग, जैसे राइट. बिंज ईटिंग होता है, ठीक है, आप जो हो कॉग्निटिव आपका रिस्ट्रेंड होता है, ये वाली, इसी तरह इमोशनल ईटिंग होता है. तो मैं कहूंगी कि जब हम क्रेव करते हैं ऑफ अ सर्टन फूड, तो दैट लीड्स अस टू हैव अनहेल्दी ईटिंग हैबिट, और उनमें से एक काइंड है जिसको हम इमोशनली. तो अगर क्रेविंग को हम क्रेविंग कब आ रही है, लेट्स सपोज मैं अभी थोड़ा सा आपको साइकोलॉजिकल एस्पेक्ट थोड़ा सा इसका बताती हूँ, कि एक्चुअली हमारे यहाँ क्या चल रहा होता है. हमें स्ट्रेस आता है, हमें कोई हाइटेंड किस्म का इमोशन हम फील करते हैं, तो हम क्या करते होते हैं कि हम अपने आपको एक डेफिनेशन देते हैं कि ये ऐसे ऐसे है. लेट्स सपोज मैं कहूँ कि मेरा कल एग्जाम है और सडनली कोई एग्जाम आता है, ठीक है, और मैंने अपने आप को कहा कि ये तो मेरी तैयारी है ही नहीं, हालांकि मैं 10 10 दिनों से तैयारी कर रही हूँ, बट मैं कहूँगी मेरी तो तैयारी बिल्कुल नहीं. तो मेरी बॉडी क्या करेगी उस प्रॉब्लम, मेरा माइंड जो है उस प्रॉब्लम का सोल्यूशन निकालने के बजाय ना, सबसे पहले खाने के बारे में सोचेगी. वो क्रे उसके मुंह में सैलिवेशन होगी, वो जो है वो क्रेव करेगी कि मैं कुछ खाऊं, मैं नॉर्मलाइज करूं, और एंड फिर इट्स उसके ऑल बाद जो हैपनिंग है, हियर. यस दैट इज क्रेविंग प्रोसेस ना, मैं मीठे की तरफ जाऊंगी या सॉल्टिश किस्म की चीजों की तरफ जाऊंगी, मैं जंक की तरफ जाऊंगी अच्छा जो मुझे कंफर्ट दे रहा होगा. जी जी यू नो आई हैव एन ऑब्जर्वेशन हियर बिकॉज यू नो फॉर द पास्ट 20 ईयर्स आई हैव बीन डीलिंग विद क्लाइंट्स एंड आई सी अ पैटर्न एज वेल के लोग जो हेल्थी होने की कोशिश कर रहे हैं. Now, what they do is they make too many changes too soon because they are एग्जैक्टली impatient. They're thinking, you know what, I have a goal, I have a target, and I want to achieve this target and in whatever time frame that they give them, और वो usually unrealistic होता है. अब in doing so, what happens is they cut out too many carbs, you know, whatever the body was used to, whatever their taste buds were used to, उसको सारे को वो overnight खत्म कर देते हैं. ठीक है, तो उससे क्या होता है कि बिकॉज यू हैव क्रिएटेड अ लॉट मोर पेन एंड डिस्कम्फर्ट मोर देन यू कैड एवर इमेजिन, सो इंस्टेड ऑफ क्रेविंग्स गोइंग डाउन वो बढ़नी शुरू हो जाती है. एंड यू नो एंड दैट्स व्हाट हैपेंस दैट यू नो आई कॉल इट सेल्फ सैबोटाज, कि इंसान अपने आप को ही सैबोटाज कर लेता है कि वो जा रहा होता है, उसकी कोशिश है कि मैं राइट जाऊं और वो लिटरली लेफ्ट जा रहा होता है एंड ही डजंट रियलाइज इट. ऐसा बिल्कुल है, ऐसा है, क्योंकि वो इमोशनल लेवल पे अपने आप को कंट्रोल करना करना चाहता है मगर उसे होता नहीं है. कि मैंने कल, अब सुबह उठना है, सुबह 6 बजे से मेरी ना डाइट वाला जो प्लान है वो शुरू हो जाता है, बट ये नहीं देखते कि आपकी आपने आहिस्ता आहिस्ता ये आदत बिल्ड की है ना, तो आहिस्ता आहिस्ता ये ग्राफ नीचे आएगा, ठीक है. अगर मैं कहूंगी जैसे मैं ये एडिक्शन के लिए हम कहते हैं फूड भी एक एडिक्शन ही है ना, फूड एडिक्शन, बार बार आप रिपीटिवली खा रहे होते हो, स्क्रीन एडिक्शन जी है, आपकी स्किंग है, आपकी ड्रग्स हैं, तो जिस तरह हमने आहिस्ता आहिस्ता इंटेंसिटी बढ़ाई होती है ना उस एडिक्शन की,
तो जब हम कम करवाते हैं तो आहिस्ता आहिस्ता इस ग्राफ को नीचे लाना होता है। एकदम से करेंगे ना तो बॉडी बहुत बुरी तरह रिएक्ट करती है। वो 2 दिन करेगी, तीसरे दिन आप वही वही पैटर्न दोबारा आता है। तो इस हैबिट को तोड़ने के लिए ना वी नीड टू गिव आर सेल्फ अ लिटिल बिट ऑफ सॉफ्टर कॉर्नर कि ठीक है, अगर मैंने 10 चीजें जो है मेरे डाइट प्लान की है उसमें से 6 भी कर ली है ना आज, तो वेल डन, आई शुड पैट माई सेल्फ कि यार ठीक है 6 तो की है ना, इट्स फाइन, Makes रीइंफोर्समेंट। sense. We are too hard on ourselves, and एग्जैक्टली unfortunately, psychology की appreciation इतनी नहीं है. And I do feel that, I mean, this 3 pound mass is controlling the entire body, and there is no appreciation for how to harness the power of the mind. That is the one tragedy, Anam, I have seen. You know, I've spent in about 20 years in the fitness industry, or very recently I started to make a shift into functional medicine, which has taught me that it starts all from here. So and that has really changed the way I'm approaching myself and my clients. कि जिस चीज ने सब चीज सारी बॉडी को कंट्रोल करना है, पहले उसको अप्रिसिएशन तो देखो, पहले उसको पेन पॉइंट्स तो देखो, पहले उसकी रेगुलेशन और माइंडफुलनेस, यू नो, ऑल दीज थिंग्स वन हैज टू सी. नॉट जस्ट जंप इनटू के कार्ब्स इतने खाने हैं, प्रोटीन इतने खाने हैं, कीटो करनी है, ये करना है, वो करना है. नोबडी टॉक्स अबाउट दिस स्टफ, व्हिच इज सच अ ट्रेजेडी. बिल्कुल बिल्कुल ऐसे ही है। क्योंकि अगर मैं यहाँ पे थोड़ा सा एक साइकोलॉजिकल एस्पेक्ट थोड़ा सा बताऊँ ना कि हमारा माइंड किस तरह काम करता है। हमारा माइंड में जो हम अपनी सेल्फ टॉक करते हैं ना, अपने आप को जो डेफिनेशन देते हैं किसी भी इवेंट की, दैट डिफाइन्स एवरीथिंग इन आवर लाइफ। अगर मैंने कोई आपसे बात करनी है तो आपने कुछ बोला होगा उसके 5 5 सेकेंड के अंदर अंदर मैंने भी अपने आप को कुछ बोला होगा, दैट इज अ डेफिनेशन आई एम गिविंग टू यू कि आप उस, और उसी बेसिस पे मैं फील क्या कर रही हूँ और बिहेव क्या कर रही हूँ, दैट मेक्स अ लिटिल बिट ऑफ अ साइकिल। मैंने आपको अपने आप को जो कहा है मैं वैसे ही फील करूंगी और वैसे ही आपसे बिहेव करूंगी, दिस ऑल स्टार्ट हियर। और हम कह रहे होते हैं उसकी वजह से ऐसा हुआ, सो दैट इज अ लिटिल बिट ऑफ डिफरेंस जो लोगों को नहीं समझ आता। Okay, my next question, in fact, it's a combination of two questions. I think this is the crux of it all. Anam, ye bataiye ke what causes emotional eating, and how can one regulate the cause on a regular basis? What causes emotional eating? Pehle to haan ji. Emotional eating ki cause kya hai? Emotional eating ki cause ye hai ki we don't know how to regulate our emotions. प्लीज इसको एक्सप्लेन करें फॉर समबडी हु डज नॉट अंडरस्टैंड व्हाट रेगुलेट करने का क्या मतलब है. लेट्स लेट्स डम इट डाउन, लेट्स मेक इट वेरी सिंपल. या अच्छा, इमोशनल ईटिंग का इमोशनल रेगुलेशन का मतलब होता है कि कीप इन एन आई ऑन द इमोशंस आई एम एक्सपीरियंसिंग। ओके, इट मींस कि मैं अपने आप से ये एक्सपेक्ट नहीं करती कि हर टाइम मैं खुश रहूंगी, हर टाइम मैं जो है सैड रह रही हूँ और क्यों रह रही हूँ, मैं हर टाइम जो है क्या कहते हैं रो रही हूँ या बहुत एक्साइटेड मुझे रहना चाहिए। अपने आप से एक स्टैंडर्ड मेंटेन करेंगे ना, यही इमोशंस मैंने फील करने हैं, मैंने नेगेटिव इमोशंस नहीं फील करने, फिक्स कर दिया ना अपने आप को कि मैंने ऑल द टाइम आई हैव टू बी हैप्पी, ऑल द टाइम आई हैव टू बी सक्सेसफुल, ऑल द टाइम आई हैव टू बी क्या कहना चाहिए एक्साइटेड और हैप्पाज़र्ड और मेरी बहुत फंकी लाइफ होनी चाहिए। ये काम ये वाला जो स्टैंडर्ड आप अपने साथ मेंटेन कर लेते हैं ना, और वो इमोशंस जो आपके जेलेसी है, जिसमें जेलेसी आती है, जिसमें आपकी इनसिक्योरिटी सैडनेस आती है, आती है, इनसिक्योरिटी आती है, डिसअपॉइंटमेंट आती है, वो इमोशंस हम फील ही नहीं करते और हम अपने आप को करने भी नहीं देते कि नहीं ये नहीं करने, क्यों? क्योंकि फील करेंगे तो हम तो अपने आप को फेलियर समझेंगे, हम नेगेटिव साइड पर तो जाएंगे नहीं। वी एक्सपेक्ट आवर सेल्फ कि हमारी लाइफ में सिर्फ और सिर्फ अच्छा ही होना चाहिए, हमें स्ट्रेस को होना ही नहीं चाहिए, प्रॉब्लम्स भी नहीं आने चाहिए हमारी लाइफ में, एक्सपेक्टेशंस होती है। सो इफ आई अंडरस्टैंड यू करेक्टली, अगर मुझे लेट्स से फ्रस्ट्रेशन फील हो रही है, ठीक है, व्हाट शुड आई डू? शुड आई एक्सेप्ट दिस इमोशन दैट आई एम फीलिंग फ्रस्ट्रेटेड? इज दैट व्हाट यू सेइंग? एग्जैक्टली, वैलिडेशन एंड एक्नॉलेजमेंट। Okay. I can feel depressed and I can feel sad, I can feel insecure,
I can feel jealous. Giving yourself the permission to feel all these negative emotions, yes? Yes, लेकिन yes. अच्छा मैंने एक्सेप्ट कर लिया कि मैं फ्रस्ट्रेटेड फील कर रहा हूँ. हाउ डज दैट सॉल्व द प्रॉब्लम? हाउ डज इट इम्प्रूव माय इमोशनल रेगुलेशन एंड दस माय एबिलिटी टू इमोशनल ईट लेस? हाउ डज दैट हेल्प? ओके, लेट मी जस्ट पुट इन अ बिट ऑफ पर्सपेक्टिव कि इमोशंस ना नेगेटिव पॉजिटिव नहीं होते. ओके इमोशंस इमोशंस होते हैं. डिप्रेशन भी सैडनेस नेगेटिव इमोशन नहीं है. एंगर नेगेटिव इमोशन नहीं है. हाउ वी एक्सप्रेस दोज इमोशंस दैट इज नेगेटिव. अगर मैं खुश हूँ तो मैं इतनी खुश हूँ कि मैंने मैंने छलांग मार दी है छत से, तो दैट इज ऑल्सो अ दैट नेगेटिव इज एन एक्सप्रेशन. बिहेवियर या ऑफ ओके एक्सप्रेशन ना. ओके तो हाउ वी एक्सप्रेस दोज इमोशंस दैट मेक्स रियली डिफरेंस. और वो एक्सप्रेशन जब तक हम वो इमोशंस जब तक हम वैलिडेट नहीं करेंगे कि अच्छा मुझे गुस्सा आ रहा है तो ठीक है, इट मीन्स कि मुझे किसी गलत बात पे आ रहा है. ठीक है, इसके इस मैं शाउटिंग के अलावा क्या कर सकता हूँ जो ये चीज ठीक कर दे. मुझे यानी डर कि लग रहा है, मुझे डर लग रहा है किसी चीज से. लेट सपोज मुझे मेरी कल प्रेजेंटेशन है, ठीक है, और मुझे डर लग रहा है कि मेरी पता नहीं क्या होगा क्या नहीं होगा. तो आई एक्सेप्ट इट कि हाँ मुझे डर लग रहा है. तो ये भी फियर मुझे कुछ ना कुछ बता रहा है ना कि आपकी इतनी तैयारी नहीं है, आप तैयारी करें तब ये डर खत्म हो जाएगा. ओके दैट इज अ सोल्यूशन कि इंस्टेड ऑफ वरिंग अबाउट दैट कि मैं डर से बैठ के जब बस पालपिटेट करती रहूँ, ब्रेथलेस होती रहूँ और खाती रहूँ, मुझे मेरी बॉडी मेरा माइंड सिग्नल दे रहा है कि आप काम करें, आप प्रेपरेशन करें ताकि आप उस टाइम पे बोल सकें. तो दैट इज व्हाट हाउ वी कैन रेगुलेट आवर इमोशंस बाय एक्सेप्टिंग एंड वैलिडेटिंग. अच्छा आई एम फीलिंग एक्सेप्ट दिस वे. हाँ फीलिंग इन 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 अ सर्टेन वे. व्हाई आई एम फीलिंग दिस वे, क्यों हो रहा है मेरे साथ ऐसा तो इसका इंस्टेड ऑफ मतलब कि ये हम है. बस. जी जी So from what I'm trying to, you know, मैं एक बड़ा layman approach ले रहा हूँ. I'm feeling ओके frustrated. I need to validate and I need to accept that I'm frustrated, and that will help me in finding a solution to my frustration. Correct? exactly exactly instead of और कि आप frustrated. जी जी हाँ जी लेकिन जब मैं गुस्सा फील कर रहा हूं तो मेरे लिए अपने अपने आप को इमोशन से डिटैच कैसे करूं? मेरा तो दिल कर रहा है. अब जिस तरह यू नो यूजुअली माय प्रॉब्लम यू नो माय मेरी बेगम कहती है कि यू नो यू आर सच अ काम पर्सन नॉर्मली, बट व्हेन यू आर ड्राइविंग यू आर द वर्स्ट पर्सन. एंड यू नो आई हैव ऑलवेज हैड दिस चैलेंज. सो आई एम ड्राइविंग एंड आई हैव यू नो दिस दिस पर्सन लाहौर की ट्रैफिक आपको पता है किस तरह की है. एंड एग्जैक्टली यू नो And I consider myself to be reasonably mindful of my emotions. But jab aap us emotion ke bahav mein hote hain, you know, when you're feeling angry, then you just move se jo fir, you know, the stuff that you're saying is obviously Yes. not nice. So my question is, how does one detach, you know, oneself from that emotion? Because wo to itna captivating hai ki insaan impulse mein act kar jata hai aur baad mein phir regret karta hai. जिस तरह इमोशनल ईटिंग का भी है कि इमोशन फील किया और उसका रिएक्शन क्या है, फटाफट ढेर सारा जंक फूड खा लिया. सही हो गया. अब सो गिल्ट आता है बाद में. या हाँ सो सो अच्छा ये हाउ डज गिल्ट है वन क्या. सेपरेट यू नो माय क्वेश्चन इज हाउ डज वन सेपरेट फ्रॉम द इमोशन दैट यू यूर फीलिंग इन द मोमेंट विदाउट रिएक्टिंग? अच्छा देखो व्हाई डोंट वी पुट इन टू कि इंस्टेड ऑफ रिएक्टिंग व्हाई डोंट वी रिस्पॉन्ड टू दैट इमोशन. रिएक्शन इज लाइक इम्पल्सिव बिहेवियर. कि गाड़ी लग गई, गाड़ी लगने लगी है, बोलना शुरू कर दिया. ठीक है स्ट्रेस आया है तो इंस्टेड ऑफ कि हम कुछ उसके बारे में सोल्यूशन के बारे में सोचे, हम खाना खाना शुरू करते हैं. ठीक, तो ये क्या है कि ये हमारी बॉडी ने एक कोपिंग मैकेनिज्म बनाया हुआ है कि हमने कुछ ना कुछ करना ही है. इम्पल्स किस्म का रिएक्शन देना, रिस्पॉन्ड नहीं करना. देयर इज अ डिफरेंस बिटवीन रिएक्शन एंड रिस्पॉन्डिंग. व्हाट रिस्पॉन्ड इज द जब हम डिफरेंस? करते हैं ना. अच्छा रिएक्शन इज अ इम्पल्स जिस तरह आपने अभी बताया. ठीक है हम बोलते हैं आराम से बस फिर फूल झाड़ते हैं मुंह से और कुछ नहीं होता. ठीक है तो और जो होता है रिस्पॉन्ड होता है ना, रिस्पॉन्ड होता है कि व्हाट मेरा गुस्सा वैलिड है बट डज दिस रिएक्शन जस्टिफाई माय वैलिडेशन. आपके बोलने हो जाए ना. वो तो चीजें और खराब होंगी.
एंड देन यू विल रिग्रेट एग्जैक्टली आफ्टरवर्ड्स. एग्जैक्टली वो उस वही बात है ना कि आपने एक दफा हो गया, ठीक है, विदाउट रियलाइजेशन आपने कर दिया. जब तक आप घर आप उसको बैठ के ब्रेनस्टॉर्म नहीं करेंगे, जर्नलाइज नहीं करेंगे उसको, अगर क्या कहना चाहिए उसके बारे में एक क्रिटिकल एनालिसिस नहीं करेंगे. हम कहते हैं ना जर्नलाइज करें, मूड जर्नल बनाएं अपना, डायरी राइट करें अपना, और थिंक अबाउट कि हाउ योर डे स्पेंड, आपका मूड कैसा था पूरा दिन में, ठीक है. हम फूड डायरीज भी बनवाते हैं, आप भी बनवाते होंगे फॉर श्योर, यू नो न्यूट्रिशनिस्ट. फूड मूड सो कनेक्शन, आप वी कॉल इट द फूड मूड कनेक्शन. ओह दैट्स रियली गुड नेम. सो क्यों क्यों हम करवाते हैं, वो रियलाइजेशन होती है कि नेक्स्ट टाइम पे वैसा रिएक्शन ना आए, बॉडी को सिग्नल मिल जाए, माइंड को सिग्नल मिल जाए, अच्छा एक रिएक्शन मैंने लिया था, अब ये ट्राई करके देखता हूँ. तो जब तक इधर अवेयरनेस में नहीं बैठी होगी ना ये चीज, यहाँ पे काम नहीं हुआ होगा, तो नेक्स्ट टाइम हम वही करेंगे जो पिछले टाइम किया. इट्स अ पैटर्न. इसीलिए कहते हैं ना, इसीलिए कहते हैं फेलियर के बाद जो हम दोबारा स्टार्ट करते हैं वो एक्सपीरियंस के साथ है. और वो एक्सपीरियंस क्या होता है कि जब तक हमने उस लेसन पे, उस मिस्टेक पे काम नहीं किया होता, ये काम होता है कि रियलाइजेशन कि व्हाट वेंट रॉन्ग. Makes sense. Well, I hope audience को you know because for me it really is clarifying a lot of things, and I hope audience को भी value मिल रही है. My last question is, please ये बताइए कि as a professional, I'm sure you deal with people all the time. What is the one biggest advice that you can give to people who are watching this? फॉर इमोशनल ईटिंग और फॉर इमोशनल वेलबींग, I think emotional well-being, because since you've identified that as the root cause, what do you say about emotional regulation? What's your advice? फॉर इमोशनल रेगुलेशन आई वुड से कि अनकंडीशनली लाइफ एक्सेप्टेंस. डोंट कंडीशन योर लाइफ, योर इमोशंस, योर लाइफ डायरेक्शंस, योर चॉइसेस कि ये चार चीजें होंगी तो मैं खुश हूँ, ये चार चीजें नहीं है तो मैं खुश नहीं हूँ, ये चार चीजें हैं मुझे स्ट्रेस हो रहा है. अपनी खुशी, अपने इमोशंस किसी भी तरह के किसी दूसरे के साथ अटैच मत करें, आया वो आपकी मटेरियल्स है, आपके इवन आप किसी पर्सन के साथ अटैच मत करें, अपने साथ दोस्ती करने की कोशिश करें एंड एक्सेप्ट के जो चीज है वो है. यू ओनली हैव टू मेक चेंजेस फॉर दोज थिंग्स यू कैन चेंज एंड यू कैन कंट्रोल. और वो एक्सेप्ट. कंट्रोल हम अपने आप को कर सकते हैं, लोगों को नहीं कर सकते. That हम makes a कभी भी lot of किसी का sense. माइंड सेट नहीं चेंज कर सकते. Well, it's been a mind-blowing experience. I wish we had more time to talk about this. And मेरा अपना जो थोड़े से the few things that I would want to, just one thing, in fact, I would want to add to this is, unfortunately, we are a nation that places very less value and importance on emotions and psychology, and और उसकी वजह से कि every time anybody is trying to express emotions, हम उसको weak भी कहते हैं. So as a society, we look down upon emotions. हम उस इंसान को कमजोर भी कहते हैं, और अंदर इंसान मेजोरिटी हमारी इम्प्लोड कर रही है, एक्सप्लोड नहीं कर रही, इम्प्लोड कर रही है, और वो फिर उसका रिजल्ट उनकी लैब रिपोर्ट्स में आ रहा होता है. एग्जैक्टली एज अ फंक्शनल मेडिसिन प्रैक्टिशनर, व्हेन आई गेट पीपल टू गेट द लैब टेस्ट्स डन, शुगर इज गोइंग थ्रू द रूफ, इंसुलिन बढ़ी हुई है, ब्लड प्रेशर बढ़ा हुआ है, कोलेस्ट्रॉल बढ़ी हुई है, इन्फ्लेमेशन मार्कर्स बढ़े हुए हैं, और दवाइयों पर दवाइयां खाई जा रहे हैं, क्योंकि ये नहीं होता देख ही है, रहे. हमारी जो थिंकिंग, जी हमारी सोच है ना, वो हमारी बॉडी पे असर करती है. जी लोगों को क्रॉनिक एग्जैक्टली स्ट्रेस होता है, लोगों को यस क्रॉनिक स्ट्रेस होता है. क्रॉनिक स्ट्रेस या मींस कि आपकी बॉडी अब आपके स्ट्रेस पे रिएक्ट कर रही है. अब या लोगों को, लोगों के मसल्स यहाँ से खिंचे होते हैं. क्यों खिंचे होते हैं, हमने तो लेकिन कोई काम नहीं किया, एग्जैक्टली कुछ और नहीं, कोई फंस इतना जा रहा है. एग्जैक्टली और फिर भी इसके बारे में कोई बात करने को ना तो सुनने को तैयार है, ना हमारे अंदर वो पेशेंस है. सो आई होप अनम, थैंक यू सो मच फॉर योर कंट्रीब्यूशन, एंड आई होप कि ये इस ब्रॉडकास्ट से कम एक एक इंसाइट तो मिलेगा ना, एक एक आई थिंक इट गिव्स यू अ स्टार्टिंग पॉइंट दैट दिस इज वेयर आई नीड टू बिगिन. बिकॉज एक 30 मिनट प्रेजेंटेशन के अंदर आप सारी अपने मामला को तो नहीं हल कर सकते, बट इट डज सर्व एज फूड फॉर थॉट. अनम, थैंक यू सो मच फॉर योर टाइम,
इट हैज रियली क्लियर्ड अ लॉट ऑफ द कंफ्यूजन. एटलीस्ट मेरे माइंड में भी कुछ कुछ सवाल थे एंड आई एम श्योर द ऑडियंस हैड एज वेल. आपकी जो नाजरीन, इफ यू वॉन्ट टू गेट इन टच विद अनम एंड आई सजेस्ट यू शुड गो टू द डिस्क्रिप्शन, वहां पे अनम का हमने वो इंस्टाग्राम का लिंक लगाया हुआ है, आप क्लिक करें एंड यू कैन गेट इन टच विद हर. अनम थैंक यू सो मच फॉर योर टाइम एंड विश यू ऑल द बेस्ट फॉर द फ्यूचर एंड कीप वर्किंग टुवर्ड्स मेकिंग चेंज. Inshallah, inshallah. Thank you so much for having, and I'm so happy it went well, regardless of the technical issue I'm having. So yes. Yes, yes. Maybe, I think ये जो topic था ये काफी vast था and we I tried to ये condense it. चीजें pinpoint हो जाए. Yeah. I did my best too. Thank you so much. Thank you so much. Take care. Allah Hafiz. Allah Hafiz.